गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हियर इस परवेज अहमद एंड आई एम एड्रेसिंग क्लास 12 स्टूडेंट्स। आई होप यू ऑल हैव बीन स्टेइंग एट योर होम टू बी सेफ एंड टू मेक सेफ योर सोसाइटी, योर पीपल, योर फैमिली मेम्बर्स अगेंस्ट दिस कोरोना पेंडेमिक। एज Yesterday I had begun the first chapter of our supplementary reader Vistas. The first chapter of this book is the third level, and as I had made you all introduce the theme of the lesson yesterday, now I will try to explain the text line by line. So I suggest you to attend the text carefully on your screen. As I had told you yesterday that this story by Jack Finney is interviews fantasy and reality. Naturally, this leads to an intersection of time and space in the story. As in class 11th, you had studied the chapter named The Adventure. This was also a science fiction by Jayant Narlikar, which sets at a science gossip time travel. In the same way, this story also leads to an intersection of time and space in this. The story constantly moves between the past and the present. As you know, we are living in this modern world which is full of insecurity and fear. But there was a time when we had been living in the good old days. Now the good old days are gone. The world is full of wars threatened against humanity. Worries and stress keep us crushed. Dear students, sometimes I feel that we have failed to come to terms with the real world. In fact, the harsh realities of life make us living quite unpleasant and bitter. हमारा जीवन एक असुखद और कड़वा हो गया है. And time to time, we all attempt to overcome those all miseries, worries, anxieties through daydreams and wishful thinking. Perhaps I am afraid to say our grandfathers did not need any refuge from reality. Things were pretty nice in those days, so they did not need any refuge from reality. This story, a man Charlie represents the whole mankind who suffer the insecurity, anxiety, worries of the world. And like Charlie, those people remain sad and unhappy. And today, such people actually want to escape from this ugliness of the world. Some people try to find the way to escape from this world. Some people surrender and commit suicide, and thus they want to leave this wretched world. Charlie wants to find the way, so his daydream wish fulfillment desire make him see a passage to go back into the past to live that peaceful life. So he claimed that he had been on the third level of the Grand Central Station
but no one was ready to believe him. No one was ready to believe him because, in fact, really there was no third level in Grand Central Station. The presidents of the New York Central and Hartford Railroad would swear, उन्होंने कसम खाया that के there were only two levels. The Grand Central Station did not have the third level any time. So students, the line which I told you earlier, that why did he claim that there was third level, you will find in the text. I try to explain the text line by line, and you must pay attention towards line to understand the meaning between the lines. Here I read, the presidents of the New York Central and the New York New Haven and Hartford railroads will swear on a stack of timetables that there are only two. न्यूयॉर्क सेंट्रल के जो अध्यक्ष और न्यूयॉर्क के न्यू हेवन के हार्टफोर्ड रेलरोड्स के जो अध्यक्ष हैं, वे इस बात पर इस ढेर सारी कसम खा लेंगे, सारी टाइम टेबल का ढेर देखकर, कि देर आर ओनली टू, कि ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन में केवल दो लेवल हैं. लेकिन यहाँ पे आई जो प्रोनाउन है वो स्टैंड करता है चार्ली को. चार्ली कहता है कि नो, देर आर नॉट ओनली टू लेवल इन ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन बट देर आर थ्री, बिकॉज ही टोल्ड आई हैव बीन ऑन द थर्ड लेवल ऑफ द ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन. यस, आई हैव टेकन द ऑब्वियस स्टेप, मैंने बिल्कुल स्पष्ट कदम लिया है उस पर. आई टॉक टू ए साइकेट्रिस्ट फ्रेंड ऑफ माइंड, तो जब ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन और न्यू हेवन हार्टफोर्ड के अध्यक्षों ने कसम खा लिया कि बिल्कुल नहीं, थर्ड लेवल ग्रैंड स्टेशन में थर्ड लेवल नहीं है, तो ये बात अप्रूव करने के लिए चार्ली ने अपने एक दोस्त जो साइकेट्रिस्ट था, मनोवैज्ञानिक था, उससे भी ये बात बताई. आई टोल्ड हिम अबाउट द थर्ड लेवल एट ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन. मैंने साइकेट्रिस्ट फ्रेंड को भी ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन के थर्ड लेवल होने की बात बताई. एंड ही सेड इट वॉज ए वेकिंग ड्रीम विश फुलफिलमेंट. उसने इस बात को सुनकर एक साइकोलॉजिकल टर्म में मुझे बताया कि एक्चुअली देयर इज़ नो थर्ड लेवल इन ग्रैंड सेंट्रल स्टेशन, बट हिज डे ड्रीम वाइल वॉकिंग टू फुलफिल द विश मेक हिम सी द थर्ड लेवल. ही सेड, साइकेट्रिस्ट फ्रेंड ने चार्ली द नरेटर को बताया कि मैं आई वॉज हैप्पी, मैं खुश नहीं था. दैट मेड माई वाइफ काइंड ऑफ माइंड, मेरे ये दुख, मेरी चिंता और मेरे इस सोच को देखकर लगभग मेरी पत्नी पागल सी हो चुकी थी. बट ही एक्सप्लेन दैट ही मीन्ड द मॉडर्न वर्ल्ड इज़ फुल ऑफ इनसिक्योरिटी, फियर, वॉर, वरी एंड ऑल द रेस्ट ऑफ इट. लेकिन साइकेट्रिस्ट फ्रेंड ने मुझे व्याख्या करके बताया कि मेरे थर्ड लेवल देखने का अर्थ ये है कि ये संसार, ये आधुनिक संसार, ये असुरक्षा, भय, युद्ध, चिंता से भरी हुई है, और भी बहुत सारी परेशानियां और समस्याएं इस संसार में भरी पड़ी हैं. एंड दैट आई जस्ट वॉन्ट टू एस्केप, और मैं इस चिंताओं से, डर से, युद्ध से, असुरक्षा से
मैं पलायन करना कर जाना चाहता हूँ। ये बात साइकेट्रिस्ट फ्रेंड ने मुझे बताई। वेल, हु डज नॉट, कौन नहीं चाहता है, कौन इस असुरक्षित और अनिश्चित संसार से कौन नहीं पलायन करना चाहता है, कौन नहीं भागना चाहता है। एवरीबडी आई नो वॉन्ट्स टू एस्केप, इस असुरक्षित और अनिश्चितताओं से भरे हुए संसार से हर कोई भागना चाहता है। बट दे डोंट वॉन्डर डाउन इंटू एनी थर्ड लेवल एट ग्रांड सेंट्रल स्टेशन, लेकिन वो भागना तो चाहते हैं लेकिन ग्रांड सेंट्रल स्टेशन के थर्ड लेवल में भटकना नहीं चाहते। और जब व्यक्ति भटकता है तभी उसे रास्ता मिलता है। तो स्टूडेंट, गौर करने वाली बात यह है कि जब नरेटर ने ये क्लेम किया कि उसने थर्ड लेवल ग्रांड सेंट्रल स्टेशन के थर्ड लेवल को देखा है, उसकी बात पर किसी ने भरोसा नहीं किया और उन स्टेशंस के अध्यक्षों ने यहाँ तक कि कसम खा लिया कि वहाँ पे कोई थर्ड लेवल नहीं है बल्कि केवल दो लेवल है। नो वन वॉज रेडी टू बिलीव चार्ली कि दैट देर वर थ्री लेवल्स एट ग्रांड सेंट्रल स्टेशन। द नरेटर took this matter to his psychiatrist friend. He wanted to take his opinion about it, about why he only had seen third level. So his friend, psychiatrist friend, called this thing waking dream wish fulfillment. Actually, this waking dream wish fulfillment was nothing but Charlie's attempt to escape from the harsh realities of the modern life which is full of uncertainty, anxiety, chaos, war, fear, and all the suffering and problem which make the human being insecure. His friend, psychiatrist friend, analyzed about the third level at Grand Central Station that it was just a waking dream wish fulfillment. Student, you must have crossed this term, a waking dream wish fulfillment, because this explained a psychological deficiency in human being. And Charlie is one of them. He was unhappy. He remained always unhappy. And that is his unhappiness made his wife almost crazy, seeing every time his unhappiness. The modern world is full of insecurity, fear, war, and worry. And Charlie is one of the men in the world who wanted to escape from those harsh realities of life. ये सच है कि जब मनुष्य दुनिया के और जीवन के सच्चाइयों का सामना नहीं कर पाता है तो वो इनसे बचना चाहता है, इनसे भागना चाहता है। और जब वो भागना चाहता है तो उसे एक रास्ता चाहिए, कई सारे रास्ते हैं। जब वो एक रास्ता खोज लेता है तब वो उस रास्ते की ओर बराबर जाने की कोशिश करता है। ऐसे बहुत सारे एग्जांपल्स मिलेंगे आपको। और एक दूसरा रास्ता है जो एक इंटेंस, एक इमेंस इमोशन के बर्डन में आकर व्यक्ति सुसाइड कर लेता है। सुसाइड इज also one of the ways to escape from the world. इस बात को आगे एक्सप्लेन किया है कि नरेटर कहता है कि that is the reason he said and my friends all agreed. यही एक कारण है जो उसने थर्ड लेवल को देखा कि वो इस
अनिश्चितताओं से और असुरक्षित संसार से भागने की कोशिश करता है। माई फ्रेंड्स, उन्होंने भी इस बात पर एग्री किया। एवरीथिंग पॉइंट्स टू इट, और हर एक चीज़ जो मेरे साथ जुड़ी थी इस ओर इशारा करती है। दे क्लेम, और वे इस पर दावा करते हैं। यहाँ पे मैं आपको इंडिकेट करूँगा कि चार्ली के अंदर एक शौक था कि ही कलेक्टेड स्टैम्प्स। माई स्टैम्प कलेक्शन इज ऑल्सो वन ऑफ द फोकस दैट इन दैट गिव मी द वे द पीपल टू अंडरस्टैंड दैट वाई ही कलेक्ट द स्टैम्प्स। फॉर एग्जाम्पल, दैट इज़ ए टेम्प्रेरी रिफ्यूज फ्राम रियलिटी। ये सच्चाई से बचने का एक और टेम्प्रोरी रिफ्यूज है, एक अस्थायी शरण है। उसके दोस्त ने उसे ये बताने की कोशिश की कि चार्ली कौन सी चीज़ है जो ये इशारा करती है कि चार्ली एक स्केपिस्ट है, एक प्लानवादी है। तो उसने इशारा किया कि उसका स्टैम्प कलेक्टिंग, जो कि एक टेम्प्रोरी रिफ्यूज फ्रॉम रियलिटी है, सो वॉज हिज क्लेम ऑफ हैविंग बीन एट द थर्ड लेवल ऑफ ग्रांड सेंट्रल स्टेशन। एक्चुअली ही कुड नॉट फेस द क्रुएलिटी ऑफ द मॉडर्न वर्ल्ड, हेंस ही फाउंड सोलेस इन एस्केपिज्म। वो इस सच्चाई, दुनिया की सच्चाई को, एक कड़वी सच्चाई को स्वीकार करने में अयोग्य है, इसलिए उसके सामने एक आसान सा रास्ता है जो उसको सांत्वना देता है, और वो है एस्केपिज्म। द नरेटर चार्ली डिड नॉट बिलीव दैट हिज बीइंग एट द थर्ड लेवल वॉज मेयर एस्केपिज्म। वो ये विश्वास नहीं करता है कि उसने जो थर्ड लेवल देखा वो केवल उसका पलायनवाद है। वो ये मानता है कि एवरीबडी इन द वर्ल्ड, जिनको वो जानता है, वो सब दे ऑल्सो वॉन्टेड टू एस्केप, बट दे डिड नॉट वॉन्डर डाउन इन टू एनी थर्ड लेवल एट द ग्रांड सेंट्रल स्टेशन टू फाइंड द वे टू एस्केप फ्रॉम दिस वर्ल्ड। सो हेयर हिज फ्रेंड सेक्रेटरी फ्रेंड एक्सप्लेन्स दैट हिज स्टैम्प कलेक्टिंग दैट इज ए टेम्प्रेरी रिफ्यूज फ्रॉम रियलिटी। वेल मे बी, बट माई ग्रैंड फादर डिड नॉट नीड एनी रिफ्यूज फ्रॉम रियलिटी। ये बात चार्ली ने कही कि उसके दादा को इस सच्चाई से शरण लेने की कोई आवश्यकता नहीं थी। क्यों नहीं थी? क्योंकि थिंग्स वर प्रीटी नाइस एंड पीसफुल, क्योंकि चीज़ें बहुत अच्छी और बहुत शांत थीं इन हिज डे, उनके दिन में बहुत अच्छी थी, बहुत शांत थी उनके दिन में। फ्रॉम ऑल आई हेयर एंड ही स्टार्टेड माई कलेक्शन, और ऑल आई हेयर, जो चीज़ें, सारी चीज़ें मैं सुनता हूँ, और ही स्टार्टेड माई कलेक्शन, और उन्होंने खुद मेरे लिए स्टैम्प कलेक्शन शुरू किया। इट इज़ ए नाइस कलेक्शन टू, बड़ा अच्छा कलेक्शन है। ब्लॉक्स ऑफ फोर ऑफ प्रैक्टिकली एवरी US इशू, ब्लॉक्स ऑफ फोर ऑफ प्रैक्टिकली एवरी US इशू। हर एक जो नया कलेक्शन निकलता था वो उनको देखना ये बड़ा अच्छा था, जैसे कि फर्स्ट डे कवर्स एंड सो ऑन, प्रेसिडेंट रूजवेल्ट कलेक्टिंग स्टैम्प्स टू। तत्कालीन उस समय के जो राष्ट्रपति थे अमेरिका के, रूजवेल्ट, वो भी स्टैम्प कलेक्ट करते थे, जैसा कि आप जानते हैं। सो स्टूडेंट, फॉर टुडे आई ट्राई टू एक्सप्लेन टू पैराग्राफ दैट हैज़ ए बिग मीनिंग फॉर यू ऑल टू अंडरस्टैंड, एंड हेयर आई स्टॉप फॉर टुडे, एंड आई विल रिकनेक्ट टुमारो फॉर फर्दर पैराग्राफ्स एंड लाइंस टू एक्सप्लेन यू। टिल नाउ आई सजेस्ट यू टू रिवाइज द प्रीवियस लेसन and these two paragraphs
to understand every meaning. If you have any problem in any word, any line, you can message me in your comment box, and I want you to subscribe this channel, to like and share for your friend, to keep in touch with your studies without wasting time. The time is very crucial but very important for you all, because you are all going to stand in class 12 board exam to do your best. Thank you very much.